आपको पता है, जब हम छींकते हैं तो दिल कुछ पल के लिए रुक जाता है। सुनने में डरावना लगता है, लेकिन हकीकत थोड़ी अलग है। असल में छींकने से पहले हमारी छाती में प्रेशर बढ़ता है और फिर अचानक घट जाता है। इस बदलाव से दिल की धड़कन की लय थोड़ी धीमी हो सकती है, पर दिल रुकता नहीं। यह बस शरीर का एक रिफ्लेक्स होता है जो हमें छींकते वक्त संतुलन में रखता है। लेकिन अब सवाल यह है, क्या आप जानते हैं कि छींकते वक्त आंखें अपने आप क्यों बंद हो जाती हैं? बताइए कमेंट में। अगर जानकारी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।